हेलो फ्रेंड्स, स्टडी ओडिया चैनल को आपको स्वागत करुच्ची फ्रेंड्स। कंप्यूटर फंडामेंटल्स बा बेसिक कंप्यूटर जिकर यही पार्टे आपको समस्त को स्वागत करुच्ची फ्रेंड्स। आपड़ जेकोसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रिपरेशन करूँ जदि सिलेबस मेंशन कराई कंप्यूटर फंडामेंटल्स बा बेसिक कंप्यूटर किंबा कंप्यूटर एंड इंटरनेट अवेयरनेस देन आप वीडियो लास्ट देखूँ, कारण एथिरे आपंकर बेसिक कंप्यूटर से जनरल नॉलेज क्वेश्चन डिस्कसन करी जो क्वेश्चन गुड़िक आपंकर एग्जाम निहाती आवश्यक। ता सहित से क्वेश्चन गुड़िक डिस्कसन करी जो क्वेश्चन गुड़िक पूर्व कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स कंप्यूटर जिके पार्ट आपंकर बारंबार रिपीट होती। ठीक अच्छे, वीडियो लास्ट देखो भल लगे लाइक करेंगे एंड फ्रेंड मान सहित सेयार करेंगे जो प्रिपरेशन कर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपंकर स्टडी ग्रुप रे। जदि आप चैनल नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाँ, कारण ये चैनल आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट सहित गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन वीडियोस रेगुलर बेसिस रे देखा पाइबे। ओके, तेज ये जो वीडियोस गुड़िक अपलोड कराऊँ बेसिक कंप्यूटर जिकर आम गोटे प्लेलिस्ट रही है चैनल में बेसिक कंप्यूटर जिके सी आपको समस्त पार्ट मिल जाव। तेज चलतु डे नक आरंभ करें आज इंपोर्टेंट पार्ट। प्रथम क्वेश्चन, कंप्यूटर भाइरस इज ए व्हाट? कंप्यूटर भाइरस आपंकर कौन अटे? ऑप्शन देखो कौन रही है, बैक्टेरिया, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, फ्रीवेयर। करेक्ट आंसर होची ऑप्शन सी सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर भाइरस होची गोटे सॉफ्टवेयर, गोटे व्यक्ति पीसी बा कंप्यूटर यूज करुच्ची तार अजाणत आमे ता सिस्टम रे गोटे सॉफ्टवेयर कौन करते लोड करते जी कि मैलिशियस वर्क करुच्ची माने ता अजाणत रे, तो सेठी आपनको सेटा होची कोन सॉफ्टवेयर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिबा। EEPROM स्टैंड्स फॉर, तो ये आपंकर EEPROM रो फुल फॉर्म पचारची। तो पूर्व गोटे वीडियो मुझे अपलोड कर दुईटी वीडियो जो आपंकर कंप्यूटर एब्रिविएशंस उपर लाइव क्लासेस करते जो आप प्रैक्टिस करने तो आप जानीपारे कौ कंप्यूटर टर्म रो कौन हम फुल फॉर्म। जदि आप देखी ना प्लेलिस्ट देखने कारण आपको प्रैक्टिस आहरी स्ट्रंग हो। तो बर्तमान देखो EEPROM रो फुल फॉर्म कौन हम। EEPROM रो फुल फॉर्म होची इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। तो आपको ये फाइंड आउट करिया पड़ो को ऑप्शन आपनकर ये ऑप्शन टी अच्छे, जदि नहीं देन आप नॉन करेंगे। तो ये आपनकर निश्चित भाव थी ऑप्शन बी देखो इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, द मोस्ट एडवांस्ड फॉर्म ऑफ अ रॉम इज। तो रीड ओनली मेमोरी आम जानचे, तो रीड ओनली मेमोरी बा रॉम रो मोस्ट एडवांस्ड फॉर्म क्या कहुए? देखो ऑप्शन रही PROM, RM रैम, EEPROM ना कैच मेमोरी। तो मोस्ट एडवांस्ड फॉर्म रॉम रो कौन अटे? एडवांस्ड माने ताठू आहरी बेटर। तो आंसर होची फ्रेंड्स आपनकर ये क्वेश्चन रो EEPROM जोटा बर्तमान आम देखुले इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, सी होची रॉम रो मोस्ट एडवांस्ड फॉर्म। ओके, माने ताठू आहरी बेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनदर टर्म ऑफ अ मेन मेमोरी इज। मेन मेमोरी आपण माने यूज करछन कंप्यूटर मेन मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, सेमती मेन मेमोरी रो अनदर टर्म बा ताको कोन कहा जाय थाए? ऑप्शन देखंतु रोम, फ्लॉपी डिस्क, हार्ड ड्राइव ना रैंडम एक्सेस मेमोरी बा रैम। तो मेन मेमोरी रो अनदर टर्म बा ताको कोन कहा जाय ना रैंडम एक्सेस मेमोरी बा रैम बोली कहा जाय थाए। जो आपण तो कंप्यूटर किनंतु किबा मोबाइल किनंतु तार रैम केते अछि, रोम केते अछि पचारथांती, तो रैम होची मेन मेमोरी रा अनदर टर्म बा कौन सी सिस्टम रो हमें मेन मेमोरी को रैम बोली कहि थाउ। नेक्स्ट क्वेश्चन, द फाइल एक्सटेंशन ऑफ MS वर्ड डॉक्यूमेंट इज। MS वर्ड डॉक्यूमेंट आपण माने यूज करछंती, तो MS वर्ड डॉक्यूमेंट रो फाइल एक्सटेंशन नेम कौन थाए? .doc ना .docx ना .pdf ना .txt, कौन हम करेक्ट आंसर? ए क्वेश्चन रो बहुत सहज क्वेश्चन एंड बहुत इंपोर्टेंट एंड बेसिक क्वेश्चन आपनकर एटा कंप्यूटर रो। तो आंसर होची फ्रेंड्स ए क्वेश्चन रो .docx, माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर। तो आपण तो ओपन ऑफिस XML फॉर्मेट जो आप इंट्रोड्यूस कराइला माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 से आपंकर माने डिफॉल्ट फॉर्मेट होता माइक्रोसॉफ्ट वर्ड रो। ठीक अच्छे, जो आपंकर डॉक्यूमेंट पे कौन था .docx। ओके, वर्ड डॉक्यूमेंट कहते जब आप देखिए .docx अच्छी तो सीटा जानवे गोटे वर्ड डॉक्यूमेंट बोली। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए कंप्यूटर पोर्ट इज यूज टू। गोटे कंप्यूटर पोर्ट आपंकर कौन पे व्यवहार करा जाय थाए? ऑप्शन देखो कौन रही, communicate with hard disks, download files ना communicate with other computer peripherals ना none of the above। तो जो कंप्यूटर पोर्ट आपनकर रही सेटा आपनकर कौन पे यूज करा जाय थाए? कौन हम करेक्ट आंसर? ए क्वेश्चन करेक्ट आंसर होची फ्रेंड्स कम्युनिकेट विथ अदर कंप्यूटर पेरिफेरल्स, माने ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर। जो कंप्यूटर हार्डवेयर रे अछि गोटे पोर्ट रही सी आपनकर कौन करता है ना गोटे इंटरफेस भली काम करता है बिटवीन कंप्यूटर एंड अदर कंप्यूटर
और पेरिफेराल डिवाइसेस ओके जमती कि कंप्यूटर टर्म रे पोर्ट साधारणतः रिफर करता है फीमेल पार्ट ऑफ कनेक्शन भाया कंप्यूटर टर्म रे आपण जदि देखंती तो सेटा गोटे फीमेल पार्ट ऑफ कनेक्शन टाइप रो माने यूज करा जाय कंप्यूटर पोर्ट को जमती कि कंप्यूटर पोर्ट आपण माने कोन यूज करि परिबे बहुत गुडी यूजेस रही कंप्यूटर पोर्ट जमती आपण माने सेतरे मॉनिटर को कनेक्ट करि परिबे वेबकैम को कनेक्ट करि परिबे स्पीकर्स एंड अदर पेरिफेरल डिवाइसेस को कनेक्ट करि परिबे कंप्यूटर पोर्ट रे नेक्स्ट क्वेश्चन 1 MB इज इक्वल टू 1 MB माने आपण माने बुझी परथिबे मेगाबाइट ओके 1 MB आपनकर केते कोन हबो केबी ओके तो कोन हबो करेक्ट आंसर एटी 1 MB इज इक्वल टू 1 MB इज इक्वल टू 1024 KB ठीक अछि तो ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर 1 MB इज इक्वल टू 1024 किलोबाइट नेक्स्ट क्वेश्चन डॉट मैट्रिक्स डेस्कजेट इंकजेट एंड लेजर आर ऑल टाइप्स ऑफ व्हिच कंप्यूटर पेरिफेरल्स एठी आपनकर पचरा जायछि कोन ना डॉट मैट्रिक्स डेस्कजेट इंकजेट एवं लेजर्स एटा आपनकर केउ टाइप रो कंप्यूटर पेरिफेरल्स अटंती तो देखंतु ऑप्शन कोन रही प्रिंटर सॉफ्टवेयर मॉनिटर कीबोर्ड तो कंप्यूटर विभिन्न प्रकार पार्ट रही आपनकर सेतरे डॉट मैट्रिक्स डेस्कजेट इंकजेट लेजरजेट एगुड आपनकर केउ टाइप रो पार्ट अटंती कंप्यूटर माने तो कोन कुआ जाय पर प्रिंटर सॉफ्टवेयर मॉनिटर ना कीबोर्ड समस्त जानि परथे जो माने जस्ट किछ भी टच रे थिबे कंप्यूटर सहित प्रिंट किछि करथिबे तो कोन हो करेक्ट आंसर ए क्वेश्चन रो प्रिंटर्स माने ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर तो कंप्यूटिंग रे आपनकर प्रिंटर होची गोटे पेरिफेरल डिवाइस जोटी कि आपनकर कोन करथा है से आपनकर ह्यूमन रीडेबल रिप्रेजेंटेशंस ऑफ ग्राफिक्स एंड टेक्स्ट ऑन पेपर ताकू से प्रिंट करिकि देइथाय ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखिबा इंटरनेट एक्सप्लोरर इज ए टाइप ऑफ इंटरनेट एक्सप्लोरर आपनकर गोटे केउ टाइप कोन अटे ऑपरेटिंग सिस्टम कंपाइलर आईपी एड्रेस ना ब्राउजर इंटरनेट एक्सप्लोरर आपनकर कोन अटे ना एटा होची आपनकर ब्राउजर माने ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर इंटरनेट एक्सप्लोरर जे कि पूर्वरु माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर एंड विंडोज इंटरनेट एक्सप्लोरर बा आईई बा एमएसआई भाबरे परिचित थिला वर्तमान ताकू एज भी करसलानी इंटरनेट एक्सप्लोरर ओके सेटा आपनकर होची गोटे सीरीज ऑफ ग्राफिकल वेब ब्राउजर डेवलप करथिला कि ताकू माइक्रोसॉफ्ट नेक्स्ट क्वेश्चन एबीआई ऑडियो वीडियो इंटरलीव फॉर्मेट वाज डेवलप्ड बाय एबीआई जो रही है फुल फॉर्म भी एग्जाम रे पचार दे एबीआई रो फुल फॉर्म तो तार फुल फॉर्म जो देखुछन आपण माने ऑडियो वीडियो इंटरलीव ये जो एबीआई फॉर्मेट रही आपनकर एटा किए ताकू विकसित करथिले बा डेवलप करथिले आईबीएम एप्पल माइक्रोसॉफ्ट ना एडोब तो एक क्वेश्चन करेक्ट आंसर हो फ्रेंड्स माइक्रोसॉफ्ट माने ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर ऑडियो वीडियो इंटरलीव जहाकू ऑडियो वीडियो इंटरलीव्ड बोली मध्ये कहै जाता है एटा आपनकर प्रथम रु इनिशियली एबीआई नाम रे परिचित होतिला माइक्रोसॉफ्ट को नवेम्बर 1992 मसीह रे ताकू इंट्रोड्यूस करथिला तार वीडियो फॉर विंडोज सॉफ्टवेयर पई ताकू इंट्रोड्यूस करथिला माइक्रोसॉफ्ट 1992 नवेम्बर रे एबीआई फाइल जो आपनकर रहिछि एतरा आपनकर एबीआई फाइल आपनकर ई कंटेन करि परियो बोथ ऑडियो एंड वीडियो डाटा इन ए फाइल कंटेनर ता सहित से आपनकर सिंक्रोनस ऑडियो विथ वीडियो प्लेबैक ऑप्शन मध्ये रहिबो तो एबीआई फाइल रे आपण मानकर वीडियो एंड ऑडियो उभय पार्ट रहि परिबो ओके नेक्स्ट क्वेश्चन डैश इज द हाई स्पीड मेमोरी यूज्ड इन द कंप्यूटर कंप्यूटर आपण जते सब मेमोरी यूज कराय थाए ए मानकर किए होची हाई स्पीड मेमोरी रैम बजा को रैंडम एक्सेस मेमोरी को जेते हार्ड डिस्क ना कैच ना बीआईओएस बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम तो कौन हम करेक्ट आंसर व्हाट इज द हाई स्पीड मेमोरी यूज्ड इन द कंप्यूटर तो आंसर होची आपनकर ऑप्शन सी कैच आपण माने कंप्यूटर यूज करछंती जहाँ भी काम करछंती संगे संगे तार किछि ना किछि सेव हेकि रहि जाउची जोटे कि हाई स्पीड मेमोरी अटे ता कुआ जाय कैच मेमोरी जोटे कि ऑलरेडी ताकू आमे सीपीयू मेमोरी बोली मध्ये कहि थाउ ए जो ये होची आपनकर हाई स्पीड स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी जोटा को एसआरएएम आमे मध्ये कहि थाउ रैम जानचे तो एटा होची एसआरएएम जेटा को जाहा को हम कहते हैं हाई स्पीड स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी एटा कोन करता है दैट ए कंप्यूटर माइक्रोप्रोसेसर कैन एक्सेस मोर क्विकली देन इट कैन एक्सेस रेगुलर रैंडम एक्सेस मेमोरी तो रैम रे जति कि से एक्सेस करि परिबो एसआरएएम रे से क्विकली एक्सेस करि परिबो कंप्यूटर जहाँ भी आपण काम करछन ताको संग संग से सेव करि रखि थाए जेंत हमें मोबाइल यूज करछे कोन से ऐप यूज करछे कैच आपण देखुछे कैच रे सब डाटा उडा रही कि हमरो मोबाइल जाम ही होउची
ठीक अच्छे मैंने रैंडम एक्सेस मेमोरी अपेक्षा कैच मेमोरी पर बेसी से फोकस कर कारण सब कम से शीघ्र शीघ्र सेव होकर रही है कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर जोटा कि क्विकली सेव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिबा Which one of the following is an example of operating system? तो ऑपरेटिंग सिस्टम विषय टी आपंकर पचारछि एमानक जो किए ऑपरेटिंग सिस्टम रो गोटे उदाहरण अटे। तो कौन हम करेक्ट आंसर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज एगुड़िक सब हूँ आपंकर आप्लिकेसन सॉफ्टवेयर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक्सेल एंड एक्सेस ओके। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज हूँ आपंकर कौन ना गोटे ऑपरेटिंग सिस्टम रो उदाहरण। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज इज ए ग्रुप ऑफ सेवरल ग्राफिकल ऑपरेटिंग सिस्टम फैमिलीज ऑल ऑफ व्हिच डेवलप्ड मार्केटेड एंड सोल्ड बाय माइक्रोसॉफ्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट यूज्ड एज सेकेंडरी स्टोरेज एमानक जो किए आपंकर सेकेंडरी स्टोरेज भाव में व्यवहृत होई न थाए। तो कौन हम करेक्ट आंसर ए क्वेश्चन रो मैग्नेटिक डिस्क मैग्नेटिक टेप्स मैग्नेटिक ड्रम्स सेमीकंडक्टर मेमोरी। तो देखो ये क्वेश्चन करेक्ट आंसर होची सेमीकंडक्टर मेमोरी। सेमीकंडक्टर मेमोरी होची गोटे डिजिटल इलेक्ट्रोनिक सेमीकंडक्टर डिवाइस जे कि आपनकर व्यवहार कराइଥାଏ डिजिटल डेटा स्टोरेज जेमति कि कंप्यूटर मेमोरी भाव में सेव करा जाइଥାଏ। सेही कारण पई ए आपनकर प्राइमरी स्टोरेज भाव में व्यवहार कराइଥାଏ कंप्यूटर टू होल्ड द प्रोग्राम एंड डेटा द कंप्यूटर इज करंटली वर्किंग ऑन अमंग द यूजर्स। तो से आपंकर सेमीकंडक्टर मेमोरी जे कि सेकेंडरी मेमोरी भाव में सेकेंडरी स्टोरेज भाव में यूज करा जाए न थाए ओके। एबे देखिबा नेक्स्ट क्वेश्चन जनरल पर्पज कंप्यूटर्स आर दोज दैट कैन बी एडॉप्टेड टू काउंटलेस यूजेस सिंपली बाय चेंजिंग इट्स। तो जनरल पर्पज कंप्यूटर जो रही से काउंटलेस यूजेस करने आम कौन से चेंज करके आम यूज करूँ। तो आंसर हो फ्रेंड्स कौन हम ना ऑप्शन सी सॉरी ऑप्शन बी प्रोग्राम तार प्रोग्राम हम चेंज करिकी। तो जो जनरल पर्पज कंप्यूटर रही से कंप्यूटर दैट कैन बी एडॉप्टेड टू काउंटलेस यूजेस सिंपली बाय चेंजिंग इट्स प्रोग्राम ओके। तो जो जनरल पर्पज कंप्यूटर आपन रही ताकू से अनुसार डिजाइन कराई जोटा कि कौन करने ना मेनी डिफरेंट टास्क को क्यारी करने वर्कआउट करने तार प्रोग्राम चेंज करदे आम गोटे कंप्यूटर अच्छी यूज करा पारे डिफरेंट टास्क आम से यूज कर तो तार प्रोग्राम आम चेंज करदे आम टास्क माने विभिन्न प्रकार काम आम से कर जनरल पर्पज कंप्यूटर रे ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिबा ए कलेक्शन ऑफ 8 बिट्स इज कॉल्ड। तो 8 बिट्स रो कलेक्शन को कौन कहजिवो वर्ड निबल बाइट ना रिकॉर्ड कौन हम करेक्ट आंसर ना बाइट ओके। 8 बिट को आम कौन कहबा BYT बाइट ओके। 8 बिट को आम कौन कहबा बाइट। तो ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर। द बाइट इज ए यूनिट ऑफ डिजिटल इनफॉरमेशन दैट मोस्ट कॉमनली कंसिस्ट ऑफ 8 बिट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन ए टिपिकल मॉडर्न कंप्यूटर यूजेस। तो गोटे टिपिकल मॉडर्न कंप्यूटर कौन यूज करता है मैग्नेटिक कोर्स फॉर सेकेंडरी स्टोरेज ना मोर देन 10,000 वैक्यूम ट्यूब्स ना LSI चिप्स ना नॉन ऑफ द एबव कौन हम करेक्ट आंसर। तो आंसर हो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन ऑप्शन सी LSI चिप्स। गोटे लार्ज स्केल इंटीग्रेशन बा LSI हूँ गोटे प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेटिंग कि एम्बेडिंग थाउजेंड्स ऑफ ट्रांजिस्टर्स ऑन ए सिंगल सिलिकॉन सेमीकंडक्टर माइक्रोचिप। तो जो मॉडर्न कंप्यूटर आपको रही सी कौन करता है ना LSI चिप से यूज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन द टर्म मेमोरी अप्लाइज टू व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग। जो मेमोरी टर्म रही आपंकर यहाँ आपंकर क्या सहित अप्लाई कर आउटपुट डिवाइस सहित ना इनपुट डिवाइस सहित ना स्टोरेज सहित ना लॉजिक सहित। तो कौन हम करेक्ट आंसर जो टर्म मेमोरी रही आपको क्या सहित आम यूज कर पूरा सिंपल आंसर स्टोरेज सहित ओके। मेमोरी यूज कौन ना कॉन्शियस स्टोरेज एंड ए रिकलेक्शन ऑफ डाटा ओके। तो स्टोरेज ही आपंकर करेक्ट आंसर हम। Next question the device primarily used to provide hard copy is the device primarily used to provide hard copy सेटा आपनकर कोन अटे। ऑप्शन देखंतु कार्ड रीडर प्रिंटर CRT ना कंप्यूटर कंसोल मानकर किए जे कि प्राइमरी आपन यूज कराउतला हार्ड कॉपी प्रोवाइड करिया पे। तो आंसर हो फ्रेंड्स ऑप्शन सेकेंड ऑप्शन प्रिंटर ओके। प्रिंटर हूँ गोटे डिवाइस जे कि आपनकर कोन करता है ना टेक्स्ट एक्सेप्ट करता है ता सहित ग्राफिक आउटपुट फ्रॉम ए कंप्यूटर
एक्सेप्ट करके एंड ट्रांसफर इनफॉरमेशन टू पेपर यूजुअली टू स्टैंडर्ड साइज आपको जमीक 8.5 हो इंच हो कि 11 इंच हो जोटा कि A4 साइज पेपर भी आप कहते लिगाल कहते मैंने आपंकर सब जो विभिन्न साइज पेपर आसुच्छी से कौन करता है ना आपंकर टेक्स्ट एक्सेप्ट करता है एंड ग्राफिक्स आउटपुट कंप्यूटर एक्सेप्ट करता है एंड ट्रांसफर करता है पेपर एंड प्रिंट करके ओके तो सेठी आपंकर क्वेश्चन आंसर कौन हम ना प्रिंटर डिवाइस प्राइमरी यूज टू प्रोवाइड हार्ड कॉपी दैट इज प्रिंटर. Next question. Which of the following is the most powerful type of the computers? तो कंप्यूटर विभिन्न प्रकार टाइप रही तो ये आपंकर जो दि जाइए एग्जांपल माइक्रो कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर मेन फ्रेम कंप्यूटर पर्सनल कंप्यूटर एम किए मोस्ट पावरफुल टाइप ऑफ कंप्यूटर्स तो कौन हम करेक्ट आंसर ना सुपर कंप्यूटर मैंने ऑप्शन बी हूँ करेक्ट आंसर. ए सुपर कंप्यूटर इज ए कंप्यूटर विथ ए हाई लेवल ऑफ परफॉर्मेंस कंपेयर टू ए जनरल पर्पज कंप्यूटर तो जनरल पर्पज कंप्यूटर में डिफरेंट टास्क करें किंतु सुपर कंप्यूटर रे हूँ हाई लेवल ऑफ परफॉर्मेंस मैंने कर सुपर कंप्यूटर ता सहित जनरल पर्पज कंप्यूटर जो आपंकर रही से आमर जो कम गुड़िक रही MIPS रे माप कर कौन ना मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड ओके किंतु सुपर कंप्यूटर काम जो रही हायर परफॉर्मेंस से प्रोवाइड करता है से आपंकर जो कम होता है केमी मपा जाए ना फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस पर सेकेंड जोटा कि तार फुल फॉर्म माने एब्रिविएशन बा टर्म हो FLOPS ओके. ट्राडिशनाली आप कौन ना सुपर कंप्यूटर जोटा कि यूज करा जोटा कि हाई परफॉर्मेंस तार से रही बेसिकली आपंकर साइंटिफिक एंड इंजीनियरिंग एप्लिकेशंस जोटा कि भेरी लार्ज डेटाबेस जो बहुत रही एंड ग्रेट अमाउंट ऑफ कंप्यूटेशंस जो बहुत बहुत कम रही आपंकर सुपर कंप्यूटर व्यवहार कर ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू अबाउट प्राइमरी स्टोरेज प्राइमरी स्टोरेज उपर आपंकर आज क्वेश्चन आम डिस्कसन ऑलरेडी करछे तो ये आपंकर पचारे प्राइमरी स्टोरेज विषय किसी तथ्य देती आपंकर ट्रू अटे. It is a part of the CPU. Okay, next, it allows very fast access to data. It is relatively more expensive ना all of the above. तो एमान कोटा जोटा कि ट्रू अटे सत्य अटे अबाउट प्राइमरी स्टोरेज प्राइमरी स्टोरेज विषय करेक्ट अटे. तो आंसर होची आपनकर ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव कारण फर्स्ट जो आम डिस्कसन करते स्टोरेज विषय प्राइमरी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी प्राइमरी स्टोरेज तो यहाँ आम डिस्कसन कर इट इज पार्ट ऑफ द CPU ओके. प्राइमरी स्टोरेज हूँ कौन ना कंपोनेंट ऑफ द कंप्यूटर दैट होल्ड्स डाटा प्राइमरी स्टोरेज हूँ से पार्ट कंप्यूटर जे कि कंप्यूटर सब डाटा को होल्ड करता है इट इज द पार्ट ऑफ द CPU रो से गोटे पार्ट अटे ओके. प्रोग्राम्स एंड इंस्ट्रक्शंस दैट आर करंटली इन यूज बर्तमान जहाँ भी कंप्यूटर आपंकर प्रोग्राम्स यूज करा इंस्ट्रक्शंस देउछि सेतर मध्य पार्ट अटे कि प्राइमरी स्टोरेज माने प्राइमरी स्टोरेज ही सारे इन्वॉल्व रही है. आ प्राइमरी स्टोरेज आपंकर जोटा रही है कौटी ना कंप्यूटर मदरबोर्ड रे रही है जेहेतु प्राइमरी स्टोरेज आपंकर मदरबोर्ड रे कंप्यूटर मदरबोर्ड रे रही है से जहाँ फल कौन करता ना डाटा आम जहाँ भी आम दौचे से सहजरे शीघ्र रीड एंड रिटर्न होता है प्राइमरी स्टोरेज रे ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन. ए लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस यूज्ड बाय ए कंप्यूटर इज कॉल्ड कंप्यूटर द्वारा किसी इंस्ट्रक्शंस यूज करा लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस रही आम कौन कही था टेक्स्ट कही था एल्गोरिथम कही था ना इनपुट टूल्स ना प्रोग्राम्स ताको आम कौन कही ना प्रोग्राम्स मैंने ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर. तो कंप्यूटर प्रोग्राम हूँ कौन ना गोटे सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शन फॉर परफॉर्मिंग ए टास्क डिजाइन टू सॉल्व स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स किसी काम आम करा चाहूँचे किसी प्रॉब्लम सॉल्व करने चाहूँचे से क्षेत्र में जो इंस्ट्रक्शंस गुड़िक दे था सीक्वेंस रे दिया था से टास्क आम प्रोग्राम कही था ओके. ईच प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस इज डिजाइन टू बी एग्जीक्यूटेबल बाय ए कंप्यूटर जहाँ भी किसी आम रही मन करूँ गोटे कमांड आम दौचे कौन सी कम करने कंप्यूटर रे सेटा तो आपंकर कमांड रहा जहाँ भी आमर गोटे रही कम हासिल करने कंप्यूटर आम तार नियम अनुसार सिस्टमेटिकली आम सिक्वेन्स दौचे तापर कम कर चलचे तो सहीटा को आपंकर कहुच्छे कौन ना प्रोग्राम. आउ से प्रोग्राम रिजल्ट देवाई कंप्यूटर कैपेसिटी भी थिबा दरकार कंप्यूटर रिक्वायर द कैपेसिटी टू एग्जीक्यूट प्रोग्राम्स इन ऑर्डर टू फंक्शन तो सही सीक्वेंस रे आपको ये कमांड देवाक पड़ो कंप्यूटर को. तो ए लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस यूज्ड बाय कंप्यूटर इज कॉल्ड प्रोग्राम्स ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. द प्रोसेस ऑफ कॉपिंग डाटा फ्रॉम ए मेमोरी लोकेशन इज कॉल्ड
तो गोटे मेमोरी लोकेशन आम डाटा कॉपी करुचे तो से प्रोसेस को आम कौन कहवा बुटिंग कंट्रोलिंग राइटिंग रीडिंग कौन कह आंसर हूँ आपंकर रीडिंग मान ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर ए प्रोसेस व्हिच कॉपीज डाटा फ्रॉम द मेमोरी लोकेशन ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम इज टर्म एज रीडिंग ओके ताको आम रीडिंग बोली कही था यहाँ हूँ गोटे एक्शन जोटा कि आम कंप्यूटर सिस्टम माने कंप्यूटर सिस्टम द्वारा आम यूज करुचे यही प्रोसेस द्वारा आम कौन करें यही प्रोसेस द्वारा आम कंप्यूटर जो डाटा रही एक्वायर कर फ्रॉम ए सोर्स फील्ड आम एक्वायर कर देन ताको आम कौन सी भोलाटाइल मेमोरी फर्दर प्रोसेस में सेव कर ओके नेक्स्ट क्वेश्चन द प्रोसेस ऑफ पुटिंग डेटा इनटू ए स्टोरेज लोकेशन इज कॉल्ड गोटे प्रोसेस रही जो आम कौन करता ना डाटा को आम पुट करता गोटे स्टोरेज लोकेशन को ताको आम कौन कह रीडिंग राइटिंग कंट्रोलिंग मैनेजिंग ऑप्शन बी हूँ करेक्ट आंसर राइटिंग ताको कह तो जिते आम कौन सी डाटा को रिफर करुचे स्टोरेज डिवाइस रे राइटिंग इज टेकिंग इनफॉरमेशन मूविंग इट टू द अल्टरनेट लोकेशन ताको आम राइटिंग बोली कहवा कंप्यूटर टर्म रे ओके नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द प्रोडक्ट ऑफ ए डेटा प्रोसेसिंग तो डेटा प्रोसेसिंग रो निम्नलिखित मान किए गोटे प्रोडक्ट अटे इनफॉरमेशन डेटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम ना सिस्टम ऑप्शन ए हूँ करेक्ट आंसर इनफॉरमेशन हूँ सूचना हूँ कौन ना प्रोडक्ट इज द प्रोडक्ट ऑफ ए डेटा प्रोसेसिंग नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच वन इज नॉट एन इनपुट डिवाइस तो एम किए गोटे इनपुट डिवाइस नुहे कीबोर्ड माउस स्पीकर स्कैनर तो एम किए गोटे इनपुट डिवाइस नुहे इनपुट डिवाइस रे कौन करता आम कंप्यूटर को इनफॉरमेशन बा सीक्वेंस दे था तो इनपुट डिवाइस एम किए नुहति तो कौन हम करेक्ट आंसर स्पीकर स्पीकर कौन इनपुट आम किसी सिस्टम को दे था कीबोर्ड माउस स्कैनर आम इनपुट दे था स्पीकर आमको आउटपुट दे था नेक्स्ट क्वेश्चन डीएनएस इन इंटरनेट टेक्नोलोजी स्टैंड्स फॉर इंटरनेट टेक्नोलोजी डीएनएस आपने शुणी जानी जब आप वेबसाइट सहित काम कर जानी नजर जान डीएनएस इंटरनेट टेक्नोलोजी आपंकर तार फुल फॉर्म कौन अटे तार ना कौन अटे तो ऑप्शन देखूँ कौन हम करेक्ट आंसर आंसर होची आपनकर डोमेन नेम सिस्टम माने ऑप्शन सी बा थर्ड ऑप्शन होची करेक्ट आंसर डीएनएस जो रही द डोमेन नेम सिस्टम इज द वे दैट इंटरनेट डोमेन नेम्स आर लोकेटेड एंड ट्रांसलेटेड इनटू इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेसेस मन करंतु जो कौन सी वेबसाइट मन को आम चैनल वेबसाइट गोटे मुझे स्टडी हार्ड ओडिया .in प्रथम करी .com कली बंद कर देछि जोटा कि चलई पार्लिनी बोली तो सेठी आपनकर कौन होची ना गोटे डोमेन नेम सिस्टम आपको किनिया पड़ो कौटू गोडाडी हो कि विभिन्न प्रकार जो रही कंपनी किनिया पड़ो तो सी डोमेन नेम सिस्टम आपंकर जे कौन करता है इंटरनेट डोमेन कि आपंकर सब तथ्य गुड़ी को इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस रे नहीं सेव करता है डोमेन नेम सिस्टम जो आप रही जोटा कि आपंकर लोक मान ना को करता है यूज टू लोकेट ए वेबसाइट टू द आईपी एड्रेस दैट ए कंप्यूटर यूजर्स टू लोकेट ए वेबसाइट गोटे कंप्यूटर यूजर्स से वेबसाइट को लोकेट करने से डोमेन नेम सिस्टम रे ही गोटे लोकर कि कौन सी कंपनी ना को लोकेट नहीं करता है कोटे आईपी एड्रेस रे फॉर एग्जांपल उदाहरण स्वरूप जड़े लोक टाइपिंग कर example.com इंटू ए वेब ब्राउजर गोटे वेब ब्राउजर example.com टाइप कर तो गोटे सर्भर ता बिहाइंड सीन गोटे कौन कर से नाटा को आईपी एड्रेस रे माने कौन कर ना मैप करदेव ओके गोटे कोड जमीक कि 93.184.216 एमती करके आपंकर से मिल आईपी एड्रेस से सेव कर रखिथ से एग्जांपल आपंकर ये डीएनएस काम ओके मेमोरीज व्हिच कैन बी रीड ओनली आर कॉल्ड मेमोरी जो गुड़िक केवल रीड ओनली आम पढ़ी पार कौन कहुए रोम रैम ड्राम डीआरएम ना वर्चुअल मेमोरी तो आंसर होची आपनकर रोम जहाँ आम कहे रीड ओनली मेमोरी माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर रोम होची आपनकर केवल रीड ओनली मेमोरी इट कैन नॉट बी चेंज्ड ओके इट इज परमानेंट रोम आपन जो रही रीड ओनली मेमोरी यहाँ आपनकर परमानेंट अटे एंड नॉन भोलाटाइल अटे एग्जाम रे क्वेश्चन आसीबो ऑप्शन दे देथिबो एमान भीतर कोटा नॉन भोलाटाइल तो आप चूज करि परिबे देखिक ऑप्शन रोम होची आपनकर नॉन भोलाटाइल
नॉन भोलाटाइल माने कौन ना मीनिंग आर अर्थ होची इट आल्सो होल्ड्स इट्स मेमोरी इवन व्हेन पावर इज रिमूव माने रॉम रे आपनकर जहाँ भी किसी डाटा थिबो जदि करंट ऑफ हो जाउची देन यार डेटा गुड़िक कौन हम ना सेम से पोजिशन रे रहिबो रिमूव हेबो नहीं से तुलन में रैम को आप देखिए रैंडम एक्सेस मेमोरी को ये हूँ कौन आपंकर ना भोलाटाइल भोलाटाइल माने कौन जो करंट ऑफ हो पावर रिमूव हो जहाँ भी डेटा से सी सब उड़ीज कटिज ओके नेक्स्ट क्वेश्चन सीपीयू कंट्रोल्स सीपीयू बा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो कंप्यूटर होती है कौन कंट्रोल करता है all input output and processing controls memory controlled by the input date ना none आंसर कौन होगा ना ऑप्शन ए all input output and processing तो कंप्यूटर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट हूँ मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट आउ सी सब किसी कंट्रोल करता है all input output and processing ओके कंप्यूटर तार जिते भी प्राइमरी काम रही गोटे मेसीन गोटे पार्ट करता है जोटा कि आम देखिपार न था ताकू तार जो कंट्रोल सेंटर रही जी कि डाटा को इनपुट को इनफॉरमेशन आउटपुट करके देता है तो जो कंट्रोल सेंटर अच्छी जहाँ को आम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बा सीपीयू कहे सी हाईली कॉम्प्लेक्स अटे एक्सटेंसिव सेट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सर्किटरी अटे जी कि आपंकर स्टोर प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन अनुसार काम करता है कि सीपीयू नेक्स्ट क्वेश्चन यूएसबी स्टैंड्स फॉर यूएसबी रो फुल फॉर्म माने पचारछि तो यूएसबी रो फुल फॉर्म कौन अटे यूनिवर्सल सीरियल बस माने ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर नेक्स्ट एएलयू स्टैंड्स फॉर जो कंप्यूटर कोर्स करिया जाओ प्रथम ही ये भाया क्वेश्चन पचरा जाए जे एएलयू स्टैंड्स फॉर सब फुल फॉर्म गुड़ाक सीपीयू गुड़िक फुल फॉर्म कौन तो एएलयू रो फुल फॉर्म कौन अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट ओके अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट तो ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर नेक्स्ट सीपीयू स्टैंड्स फॉर बर्तमान आम देखुले सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर देखो ऑप्शन रे कौन भूल मार देते किंतु करेक्ट आंसर मो पाटे कहूची तो जेटा आपण केयरफुली ध्यान देबे नेक्स्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग होल्ड्स द रोम रैम एंड सीपीयू एमान को किए जे कि रोम रैम सीपीयू तीन को उभय को होल्ड करता है हार्ड डिस्क एएलयू मदरबोर्ड नन ऑफ द एबव तो करेक्ट आंसर होची कोन ना ऑप्शन सी मदरबोर्ड ओके तो मदरबोर्ड होची मेन सर्किट बोर्ड फॉर द कंप्यूटर कंप्यूटर रो मेन सर्किट बोर्ड की मदरबोर्ड जो आपंकर बोथ शोल्डर नॉन रिमूवेबल कंपोनेंट अलोंग द सॉकेट स्लॉट्स फॉर कंपोनेंट दैट कैन बी रिमूव्ड तो ये आपंकर विभिन्न प्रकार सॉकेट्स ओके रिमूवेबल कंपोनेंट्स भी रही है मदरबोर्ड जी कि आपंकर कंप्यूटर जो मुख्य रही सीपीयू रैम रोम चिप्स ताको सब होल्ड कर रखी थाए ओके तादर सब लगी रही था नेक्स्ट एन ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस दैट इंटरप्रेट्स पेंसिल मार्क्स ऑन पेपर मीडिया इज गोटे ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस जी कौन करता है ना जो पेपर मीडिया रे गोटे पेंसिल मार्क इंटरप्रेट करते हैं काउंट करते हैं हिसाब करते हैं कौन कह जाए पंच कार्ड रीडर ओएमआर मैग्नेटिक टेप ना ऑप्टिकल स्कैनर कौन कह जाए तो आंसर होची आपनकर ओएमआर माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर तो ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन बा ओएमआर जो रही ताकू ऑप्टिकल मार्क रीडिंग मध्य कह जाए ये हूँ आपंकर गोटे प्रोसेस जोटा कि ह्यूमन मार्क डेटा डॉक्यूमेंट रु आपंकर सर्वे बा टेस्ट रो कलेक्शन करता है जोटा आप ओएमआर एग्जाम दौरान ओके नेक्स्ट ए प्रोग्राम दैट कन्वर्ट्स कंप्यूटर डेटा इनटू सेम कोड सिस्टम अदर देन द नॉर्मल वन इज नोन एज गोटे प्रोग्राम जी कौन करता है ना कंप्यूटर डाटा को सेम कोड सिस्टम रे माने नॉर्मल वन ठारू सेम कोड सिस्टम रे कौन करता है कन्वर्ट करता है तो ताको कौन कह जाता है एम्युलेटर एनकोडर ट्रिगर ना डिकोडर तो आंसर होची एनकोडर माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर एनकोड करता है बा ताको जी कि प्रोग्राम गोटे अच्छी एनकोडर जी कि कंप्यूटर डाटा को कोड सिस्टम रे कन्वर्ट करता है नेक्स्ट क्वेश्चन फुल फॉर्म ऑफ DRAM इज तो रैम आम देखीचे तो DRAM रो फुल फॉर्म कौन पचरा जाइए तो कौन हम
डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। ओके, डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी मान ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर। डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी बा डीआरएम होची गोटे टाइप ऑफ रैंडम एक्सेस सेमीकंडक्टर मेमोरी जी की डाटार इच बिट को स्टोर करता है। आईसी रो जो इंटीग्रेटेड सर्किट आपको रही तो टिनी कैपेसिटर रे प्रत्येक बिट ऑफ डाटा को से स्टोर कर रखता है कि डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। नेक्स्ट, व्हाट इज कैच रैम? रैंडम एक्सेस मेमोरी देखले, डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी देखले, बर्तमान ये पचार कैच रैम माने कौन? ऑप्शन देखो कौन हम करेक्ट आंसर। कैच रैम माने कौन? कैच रैम होची कौन ना फर्स्ट मेमोरी दैट इज यूज्ड फॉर डेटा दैट इज एक्सेस्ड ओपन, माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर। तो मेमोरी कैचिंग हूँ गोटे टेक्निक जो आम कौन कर ना कंप्यूटर एप्लिकेशंस को टेम्पोरारी डेटा को स्टोर करने दि जाए कंप्यूटर मेन मेमोरी एंड कौन पे ना टू स्टोर डेटा इन ए कंप्यूटर मेन मेमोरी टू एनेबल फर्स्ट रिट्रीवल ऑफ द डेटा, माने डेटा को आम जिते शीघ्र रिट्रीव कर आपंकर यूज करते। तो जो रैम आपंकर टेम्पोरारी स्टोरेज यूज कराई आम कैच मेमोरी बोली बा कैच रैम बोली कही था। जमी पूर्व आम यही पार्ट डिस्कसन कर कैच कौन बोली कहुए। नेक्स्ट, व्हाट टेक्नोलॉजी ऑफ मेमोरी इज कैच रैम यूजुअली? तो कैच रैम विषय में डिस्कसन कले सेटा मेमोरी क्यों टेक्नोलॉजी सहित संपृक्त। बर्तमान आम डिस्कसन करते कौन हम करेक्ट आंसर। SRAM, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी जोटा कि आमर जहाँ भी कम हो इमिडिएट बेसिस से सेव कर रखता है। तो जो मेमोरी कैच रही समटाइम्स कॉल्ड कैच स्टोर और रैम कैच, यहाँ हूँ मेमोरी हाई स्पीड स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी गोटे पोर्शन जोटा कि स्लोअर और चिपर डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी ता परिवर्ते यहाँ को SRAM को व्यवहार कर जी कि कौन करता है ना जहाँ भी आम कम हो सांगे सांगे सेव करके रखी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेयर इज कंप्यूटर्स BIOS स्टोर्ड? तो कंप्यूटर बेसिक इनपुट एंड आउटपुट सिस्टम जो रही सेटा आपनकर कोठी स्टोर होता है, फ्लैश रे, DRAM रे ना SRAM ना रोम रे, कोठी आपनकर स्टोर होता है कंप्यूटर। तो आंसर होची आपनकर फ्लैश रे, माने ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर। जो BIOS रही आपनकर बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम सॉफ्टवेयर ये आपनकर कोठी सेव होता है नॉन वोलेटाइल रोम चिप रे ऑन द मदरबोर्ड रे सेव होता है। In modern computer system, BIOS contents are just stored on a flash memory chip so that the contents can be rewritten without removing the chip from the motherboard. तो आगुरी यहाँ कौन होता ना आपंकर मदरबोर्ड तो रोला किंतु बर्तमान कौन होती ना फ्लाश मेमोरी चिप्रे ताको सेव कराऊँ मॉडर्न कंप्यूटर सिस्टम रे कौन क्यों कराऊँ ना आपंकर जो रिमूव कर दिए मदरबोर्ड रु जो कौन कर रिरिटर्न कर कंप्यूटर मेमोरी को से। नेक्स्ट क्वेश्चन, where does your PC store your programs when the power is off? तो जो आप सिस्टम यूज कर पावर ऑफ हो गला तो यूपीएस भी नहीं तो आपंकर पीसी आपंकर प्रोग्राम को कौटी स्टोर कर। तो ऑप्शन देखो कैच रही रोम रही DRAM रही हार्ड डिस्क ड्राइव भी रही तो कौटी आप स्टोर कर पीसी प्रोग्राम्स गुड़ी को। बर्तमान बहुत गुड़े डिस्कसन आम कर तारी उपरे। तो आंसर हूँ हार्ड डिस्क ड्राइव, माने ऑप्शन डी हूँ करेक्ट आंसर। हार्ड डिस्क ड्राइव बा जार सर्ट नेम हूँ HDD, आप जो लैपटॉप किणुंट सिस्टम कर देखते HDD गोटे ऑप्शन थी ताको हार्ड डिस्क ड्राइव बा हार्ड ड्राइव कि फिक्स्ड डिस्क हूँ इलेक्ट्रोमेकानिकल डाटा स्टोरेज डिवाइस दैट स्टोर्स एंड रिट्रीव डिजिटल डेटा यूजिंग मैग्नेटिक स्टोरेज एंड वन और मोर डिजिट रैपिडली रोटेटिंग फैक्टर्स कोटेड विथ मैग्नेटिकल मटेरियल। ओके, तो ये हूँ आपंकर HDD जोटी आपंकर जदि पावर ऑफ हो पीसी डाटा गुड़िक आपंकर प्रोग्राम गुड़िक ये स्टोर करए। HDD जो आप रही हार्ड डिस्क ड्राइव एगुड़िक होती आपंकर टाइप ऑफ नॉन वोलेटाइल स्टोरेज जोटा कि रिटेन करते स्टोर डेटा व्हेन कंप्यूटर पावर इज ऑफ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच कंपनी इज नॉट ए माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरर? माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरर विभिन्न कंपनी रही किए आपंकर माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरर मान नुहति IBM, AMD एडवांस्ड माइक्रो डिवाइस ना माइक्रोसॉफ्ट एंड इंटेल। तो ये क्वेश्चन करेक्ट आंसर होची माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट इज नॉट ए माइक्रो प्रोसेसर
manufacturer. Microsoft currently use Intel-based processor for the majority of its Azure cloud services, and most of the company's surface lineup run on Intel chips too. तो ये Microsoft जोटा कि रही कंपनी आपनकर माइक्रो प्रोसेसर मैन्युफैक्चरर नुहे. नेक्स्ट व्हाट डज ए सिस्टम बस टू. तो गोटे सिस्टम बस आप शुणिथे. तो सिस्टम बस आपनकर कौन करଥାଏ. तो ऑप्शन देखो कैरीज आउट इंस्ट्रक्शंस, कनेक्ट वेरियस कंपोनेंट विथ द कंप्यूटर, within the computer, stores data and instructions, allows the user to communicate with the computer. तो सिस्टम बस आपनकर कौन करଥାଏ. तो आंसर होची क्वेश्चन रो कनेक्ट्स वेरियस कंपोनेंट्स विदिन द कंप्यूटर. सिस्टम बस जो रही आपनकर कौन करଥାଏ ना जो कंप्यूटर विभिन्न प्रकार कंपोनेंट्स रही ताकू कंप्यूटर भितर कनेक्ट्स करଥାଏ. ओके. सिस्टम बस हूँ गोटे सिंगल कंप्यूटर बस जी की कनेक्ट करता है मेजर कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, कंबाइनिंग द फंक्शंस ऑफ ए डेटा बस टू कैरी इनफॉरमेशन. ओके. इनफॉरमेशन कैरी करने ता सहित कंबाइनिंग द फंक्शन ऑफ ए डेटा बस टू कैरी इनफॉरमेशन एंड एड्रेस बस टू डिटरमिन वेयर इट शुड बी सेंट. मन कहते कौन से माने कोड को जिनस जीव कौन कर इंटरनल बस रही सिस्टम बस ये सब कनेक्ट करता है एंड को ऑपरेशंसटा कोठी हवा दरकार सब किसी गुड़ी कनेक्ट करता है कि सिस्टम बस. नेक्स्ट व्हिच कंपनी इज नॉट ए पीसी मैन्युफैक्चरर. तो मैंने कहते को कंपनी पीसी पर्सनल कंप्यूटर मैन्युफैक्चरर नुहे. तो आंसर होची आपनकर इंटेल. ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर. इंटेल होची आपनकर कोन ना इंटेल र फुल नाम होची इंटेल कॉर्पोरेशन जोटा कि अमेरिकन मैन्युफैक्चरर अटे. ये होची आपनकर सेमीकंडक्टर कंप्यूटर सर्किट जोटा आईसी आपनकर ये होची सेटा आपनकर से ये करुची. इट इज हेडक्वार्टर इन सांता क्लारा कैलिफोर्निया. नेक्स्ट लैन स्टैंड्स फॉर LAN. लैन स्टैंड्स फॉर लैन रा फुल फॉर्म कौन अटे लोकल एरिया नेटवर्क. ओके. तो ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर. नेक्स्ट व्हाट लैंग्वेज डज ए ब्राउजर टिपिकली इंटरप्रेट टू डिस्प्ले इनफॉरमेशन फ्रॉम द वर्ल्ड वाइड वेब. तो क्यों लैंग्वेज गोटे ब्राउजर इंटरप्रेट करता है इनफॉरमेशन डिस्प्ले करने www बा वर्ल्ड वाइड वेब रु. HTML असेंबली लैंग्वेज ना मशीन लैंग्वेज मशीन कोड ना C++. तो आंसर होची आपनकर क्वेश्चन रो HTML मान ऑप्शन ए होची करेक्ट आंसर. हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज HTML फुल फॉर्म जोटा कि स्टैंडर्ड मार्कअप लैंग्वेज अटे आपनकर फॉर क्रिएटिंग वेब पेजेस एंड वेब एप्लिकेशंस. तो वेब एप्लिकेशन यूज करने पे आपनकर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज HTML आपनकर स्टैंडर्ड मार्कअप लैंग्वेज ताकू यूज करा जाय थाए. नेक्स्ट क्वेश्चन ए वायरलेस टेक्नोलॉजी बिल्ट इन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यूज्ड फॉर एक्सचेंजिंग डेटा ओवर शॉर्ट डिस्टेंस इज. गोटे वायरलेस टेक्नोलॉजी होची जोटा कि इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स से आपनकर तयारी करा जायछि कोन पई ना शॉर्ट डिस्टेंस रे डेटा गुडी को एक्सचेंज करने पे ताकू कोन कहा जाय थाए USB मॉडेम ब्लूटूथ ना वाईफाई कोन कहा जाय थाए ताकू. तो आंसर होची आपनकर ब्लूटूथ. ऑप्शन सी होची करेक्ट आंसर. तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट रे आपण माने ब्लूटूथ यूज करिकी आपण शॉर्ट डिस्टेंस रे डेटा को ट्रांसफर करि पांते एक्सचेंज करि पांते ताकू सेटा मते वायरलेस टेक्नोलॉजी रे आपण करटे कोन ना ब्लूटूथ. ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिबा बाइंग एंड सेलिंग द प्रोडक्ट्स ओवर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम लाइक इंटरनेट इज कॉल्ड. तो इंटरनेट ऊपर आपनकर सेलिंग बाइंग प्रोडक्ट गुडी को करिया को कोन कहा जाय थाए. ऑप्शन देखंतु एंड समस्त आपण इजीली आंसर दे परिबे. क्वेश्चन आपनकर रिपीट मध्ये होची बे करंटली बहुत एग्जाम रे पसुची जेतु बतन ट्रेंड रे होची टॉपिक. तो आंसर होची आपनकर कोन ई कॉमर्स. ऑप्शन डी होची करेक्ट आंसर. ये जो Amazon फ्लिपकार्ट रो आपण माने किना किनी करछन्ते बा सबसे ये सब जिंस रहिस मिंत्रा. व्हाट आर टू टाइप्स ऑफ मॉनिटर्स. मॉनिटर्स रो दुईटा टाइप रहिछि से गुडी को कोन कोन. आंसर होची आपनकर CRT एंड LCD माने ऑप्शन बी होची करेक्ट आंसर ए क्वेश्चन रो. CRT फुल फॉर्म आपन कहि दोची. CRT फुल फॉर्म द कैथोड रे ट्यूब. CRT ये होची आपनकर गोटे वैक्यूम ट्यूब दैट कंटेन्स वन और मोर इलेक्ट्रॉन गन्स एंड ए phosphorescent screen and is used to display images. CRT विषय डिस्कशन करछे. ओके. यार जो CRT रो it modulates, accelerates and deflects electron beams onto the screen to create the image. CRT रो definition
देन एलसीडी होची कोन ना ए लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एलसीडी ये होची आपनकर गोटे फ्लैट पैनल डिस्प्ले और अदर इलेक्ट्रॉनिकली मॉड्यूलेटेड ऑप्टिकल डिवाइस दैट यूजेस द लाइट मॉड्यूलेटिंग प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड क्रिस्टल्स ओके तो सीआईटी एंड एलसीडी जो डिस्प्ले आपन मॉनिटर होची तार डिफरेंस कोन जानले व्हिच कंप्यूटर आर यूज्ड इन बैंकिंग रेलवे एंड एयरलाइंस तो बैंकिंग रेलवेज एंड एयरलाइंस रे आपनकर केउ कंप्यूटर यूज कराय थाए सुपर कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर मेनफ्रेम कंप्यूटर ना मैक्रो कंप्यूटर कोड आपनकर यूज करा जाय थाए तो करेक्ट आंसर होची क्वेश्चन रो ऑप्शन सी मेनफ्रेम कंप्यूटर ओके मेनफ्रेम कंप्यूटर आपनकर यूज कराय थाए मेनफ्रेम कंप्यूटर यूज प्राइमरली बाय लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस फॉर क्रिटिकल एप्लीकेशंस लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा यूज कराय थाए मेनफ्रेम कंप्यूटर गुडी को क्रिटिकल एप्लीकेशंस पाई जेमति कि आपनकर बल्क डाटा प्रोसेसिंग बहुत बड़ बड़ ऑर्गेनाइजेशन आपन बहुत डाटा थियो बल्क डाटा प्रोसेसिंग सच एज सेंसस माने जनगणना हो इंडस्ट्री एंड कंज्यूमर स्टैटिस्टिक्स एंटरप्राइजेस रिसोर्सेस प्लानिंग एंड ट्रांजैक्शंस प्रोसेसिंग okay they are larger and have more processing powers than some other classes of computer mini computer servers workstations and personal computers तो एगुडी को ये सब जिंस को हैंडल करि परिबेने सेति पे मेनफ्रेम कंप्यूटर यूज कर जाय थाए तो आपण माने सिंपली बुझी पारथिबे तार कोन रहिछि तो फ्रेंड्स ई थिला आज रो पार्ट रो इंपोर्टेंट क्वेश्चंस आई होप हमें 55 प्लस क्वेश्चंस कवर करथिबे पार्ट रे जतिक भी आपण कवर करछंती आई होप आपनको बहुत भल लागितो लाइक करियो फ्रेंड माने सहित शेयर करि माने प्रिपरेशन करछंती कॉम्पिटिटिव एग्जाम पय आपण स्टडी ग्रुप रे जदि आपण चैनल नु अछन चैनल रे सब्सक्राइब करछंती चैनल आपण लेटेस्ट कमेंट जब अपडेट सहित कमेंट प्रिपरेशन वीडियोस रेगुलर बेसिस रे देखिया को पाइबे थैंक्स फॉर वाचिंग बेस्ट ऑफ लक